होता है। बचपन से हम देखते आ रहे हैं कि छोटी मोटी चोट, वायरल संक्रमण, सर्दी, खांसी और बुखार आदि समस्या होने पर मम्मी हल्दी वाला दूध जरूर पिलाती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये न सिर्फ इम्यूनिटी बूस्ट करने में मदद करता है बल्कि इससे सेहत को कई अद्भुत लाभ मिलते हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक वैसे तो लोग हल्दी वाला दूध सुबह, दिन या शाम किसी भी समय पी सकते हैं, लेकिन सोने से पहले इसका सेवन करना पूरे शरीर के लिए बहुत लाभकारी माना जाता है। यह आपकी दिन भर की थकान को दूर करने में मदद करता है और एक अच्छी नींद को भी बढ़ावा देता है, जो पूरी हेल्थ के लिए अहम भूमिका निभाता है। इस वीडियो में हम आपको सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने के कुछ फायदे बताने जा रहे हैं। जब आप रात में सोने से